जॉन डियर का एक ऐसा ट्रैक्टर जिसमें एक ही ट्रैक्टर में आपको दो ट्रैक्टर मिलने वाले हैं, है ना कमाल की बात। देखिए वो कैसे। तो यहाँ पर एक स्विच लगाई हुई है कंपनी में, ये इसे बोलते हैं ड्यूल मोड, ठीक है। यहाँ पर आप स्टैंडर्ड मोड में ट्रैक्टर चलाएंगे तो ये 5310 आपको 57 HP का काम देगा। वही ये स्विच आप नीचे की तरफ प्रेस करेंगे इको मोड में तो ये ट्रैक्टर आपका 52 HP में काम करेगा। यानी कि अब होगी डीजल की बचत और एक ट्रैक्टर में आपको दो ट्रैक्टर का काम मिलने वाला है। तो ये है जॉन डियर का 5310 BS4 मॉडल, है ना कमाल की बात।